नमस्कार दोस्तों, ये सर अभी हमारे पास में आए हुए हैं गोरखपुर से। इनको थोड़ा स्पाइन में प्रॉब्लम हो रखी है, नेक में पेन है, थोरेसिक एरिया में पेन है और इनका भी हम कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। एक दिन के लिए आए हमारे पास में, कल चले जाएंगे। तो बिफोर गोइंग टू द ट्रीटमेंट हम थोड़ा आपकी प्रॉब्लम ब्रीफ जानना चाहते हैं, क्या तकलीफ हो रही है आपको? सर हमको जो है, जो हमारे लोअर बैक है, इस पे बहुत ज़्यादा जो दर्द रहता है, भारीपन रहता है। और ये हमारा जो बीच का थोरेसिक रीजन है, इसमें पेन आ रहा है। इसके लिए कोई मेडिसिन वगैरह ली आपने? नहीं सर, अभी कोई मेडिकेशन। ठीक है, किसी को दिखाया है अभी? नहीं, किसी को नहीं। ठीक है, एक एग्जामिनेशन करेंगे आपका। ऐसे खड़े हो जाइएगा, ऐसे खड़े हो जाइए। ये शर्ट उठा सकते हैं आपके ऊपर, हम ऊपर जी सर, उठा दीजिएगा। अगर हम इनके स्पाइन को देखें तो ये कर्वेचर आ रहा है, जिसमें थोरेसिक एरिया का कर्वेचर बढ़ा हुआ है और काइफोसिस हो रहा है। इसके अलावा लोअर जो हमारी स्पाइन है, इस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ रहा है। एसआई ज्वाइंट की अगर बात करें तो देयर इज रोटेशन, पोस्टीरियर रोटेशन इन द लेफ्ट एसआई ज्वाइंट, जो कि हमें दिखाई दे रहा है। दिस इज गोइंग अप, दिस इज गोइंग डाउन। आई हैव टू करेक्ट दिस रोटेशन ऑल्सो। आई हैव टू डू द मैनिपुलेशन ऑफ दिस एरिया। देयर इज स्टिफनेस, बहुत ज़्यादा स्टिफनेस है हमारे जो थोरेसिक एरिया में है। ये पैरास्पाइनल मसल्स में स्पाज्म है। अगर हम इधर देखें तो ये क्रीज बन रहा है। क्रीज का मतलब 2 क्रीज बन रहा है। लेफ्ट पैरास्पाइनल मसल जो लोअर मसल्स हैं, इसमें भी स्पाज्म बहुत ज़्यादा है। लंबर लॉर्डोसिस थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। स्टिफनेस ज़्यादा लग रही है इस एरिया में। ये जो अफेक्टेड साइड है, यहीं पे रहता है आपको पेन ज़्यादा। और इसके अलावा ये एरिया इन्वॉल्व है। सर्वाइकल रीजन की बात करें हम तो देयर इज हम बिटवीन दिस इज C5, दिस इज C6, ये C7 है। T7, C7 और T1 एरिया ये पूरा इन्वॉल्व है। इधर थोड़ा हम बना हुआ है, ये सब ट्रेपेजियस भी इन्वॉल्व है। पेन रहता है इधर आपको, ये सब एरिया में स्टिफनेस रहती है। ठीक है, तो अभी हमको इनका सर्वाइकल से लेकर के लोअर एरिया का पूरा करेक्शन करना है। हम कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। आफ्टर दैट इनका हम फीडबैक रिकॉर्ड करेंगे। वी डोंट यूज एनी मेडिसिन, वी डोंट यूज एनी स्टेरॉइड और वी विल गो फॉर द मैनिपुलेशन ओनली। एक दिन का हमारे पास समय है एंड होप कि इनको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। लेट जाइए फॉरवर्ड विदाउट बेंडिंग द नी, आगे की तरफ झुक जाइए जितना आप झुक सकते हैं। ऐसे करने में कोई पेन आ रहा है? ये पूरा स्टिफनेस हमें दिख रही है। पैरास्पाइनल मसल में बहुत ज़्यादा टाइटनेस हो रखी है, इसको हमें रिलीज करना पड़ेगा। मसल्स को रिलीज करने के लिए वी विल गो फॉर द कपिंग थेरेपी। अभी पेन आ रहा है? जी सर। छींकने खांसने में कोई दर्द आता है? नहीं, बहुत कम। एक्सटेंशन में पेन है, देर में भी चांसेस के डिस्क बल्ज के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। चलिए लेट जाइए, थोड़ा सा और नीचे हो जाइए, पहले सीधे लेट जाइए। इनका मैनिपुलेशन करना शुरू कर रहे हैं और मैंने जो अभी असेसमेंट किया उस असेसमेंट में सर्वाइकल स्पाइन का भी असेसमेंट किया, जिसमें C5, C6 और T1 इन्वॉल्व था। इसके अलावा इनका C2 भी इन्वॉल्व है। दैट्स वाई इनसे मैंने पूछा आपको हेडेक भी होता है क्या? जी सर, हेडेक की प्रॉब्लम रहती है, तो उस वजह से इनका C2 इन्वॉल्व है, जिसकी वजह से इनको हेडेक भी आ रहा है। तो आई एम जस्ट स्टार्टिंग फ्रॉम द C2 लेवल एंड आई विल मोबिलाइज द C2 लेवल, देन आई विल गो डाउनवर्ड्स टू द स्पाइन। रिलैक्स लेटेंगे, ये C2 है, जस्ट रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। एकदम आराम से लेटिएगा, लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, बस पेट के बल लीजिए। देन लोअर सर्वाइकल स्पाइन का मैनिपुलेशन कर रहे हैं। जस्ट रिलैक्स, ये हाथ नीचे, एक लंबी सांस, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, बस। T1, T2 इन्वॉल्व है, उसके मैनिपुलेशन के लिए रिलैक्स, जस्ट रिलैक्स, लंबी सांस, छोड़िए, ढीला छोड़िए, ठीक, रिलैक्स। छोड़िए, बस। थोरेसिक एरिया का मैनिपुलेशन कर रहे हैं। रिलैक्स लेटिए, एकदम आराम से, आपको कुछ भी नहीं करना है। एक लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, बस। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए। करंट लेके उठिए। अभी इनका सर्वाइकल स्पाइन और थोरेसिक स्पाइन का हमने मैनिपुलेशन किया है। यहाँ से यहाँ तक का अभी हमने काम किया, लोअर का भी करने जा रहे हैं। इतने एरिया का आप मूवमेंट देखिए और हमें बताइए कि कैसा आपको फील कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा ऐसा मैं कर नहीं पा रहा था, बहुत दर्द इसमें पेन हो रहा था पीछे। अभी इस तरह से करने में एकदम फ्री लग रहा है। और थोरेसिक एरिया में हल्का लग रहा है? जी सर। ठीक है, पेट के बल लेट जाइए, लोअर बैक का हम
लोअर स्पाइन का भी हम चेक कर रहे हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है, आराम से लेटना है। जस्ट रिलैक्स, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग। आराम से लेटिए। देयर इज PI इलियम इन हिज लेफ्ट लेग की शॉर्टनिंग हो रखी है, और इसको भी हम कंफर्म कर रहे हैं। यस, देयर इज PI इलियम, देयर इज शॉर्टनिंग इन द लेफ्ट SI joint, लेफ्ट लेग एंड पोस्टीरियर रोटेशन इन हिज लेफ्ट लेग। आई विल गो फॉर द करेक्शन ऑफ दिस। करवट लेट जाइए, पैर को मोड़िए। जस्ट रिलैक्स, यू डोंट हैव टू डू एनीथिंग। आराम से बस रिलैक्स रिलैक्स लेटेंगे। हाँ, एक लंबी सांस छोड़िए, पूरा छोड़िए, बस पेट के बल लीजिए। रिलैक्स रिलैक्स, ढीला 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 ढीला। इनका भी हम पोस्ट मैनेजमेंट हम ट्रीटमेंट किया है हमने। 5 से 7 मिनट हमको लगा है ट्रीटमेंट में। वर्ल्ड क्लास मैनेजमेंट में आता है कायरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट, और उसके बाद में इनका हम फीडबैक रिकॉर्ड करना चाहते हैं। कैसा अभी आपको लग रहा है? सर काफी रिलैक्स महसूस कर रहे हैं, पहले से काफी अच्छा। थोड़ा जोर से बोलिएगा। काफी अच्छा महसूस कर रहे हैं सर। 70% लगभग रिलीफ। 70% के आसपास रिलीफ है। कोई मेडिसिन हमने यूज नहीं करी, कोई इंजेक्शन यूज नहीं किया। ठीक है। इनके थोड़ा सा स्पाइन में अभी मस्कुलर स्पाज्म है, जिसकी वजह से इनको थोड़ा सा पेन है, और उसके लिए अभी मैं कपिंग थेरेपी करूंगा। उसके बाद में इनको काफी रिलीफ मिल जाएगा। एक परमिशन चाहिए, क्या है वीडियो हम दूसरे पेशेंट को दिखा सकते हैं? श्योर सर, श्योर। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच।